हेलो गाइस, वेलकम टू एवरीवन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आज हम आप लोगों को एक बार फिर कौ बुल दिखाने जा रहे हैं। बहुत अच्छे कौ हैं, बहुत अच्छे बुल हैं, आप लोग ये देख सकते हैं। नादरीन, अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आपका वक्त ज़ाय किए बगैर आपको बताते हैं कि आज हम आप लोगों को कौ बुल दिखा रहे हैं।